नौकरी में आरक्षण को लेकर सीएम योगी सख्त। आयोग के चेयरमैन राजस्व परिषद को चेतावनी। कहा, संविधान के नियमों और आरक्षण के रोस्टर में हीला हवाली बर्दाश्त नहीं। एसपी अध्यक्ष अखिलेश यादव ने फिर उठाया कप सिरप का मुद्दा। दोषियों पर बुलडोजर कार्रवाई की मांग। कहा, इस बार लगता है बुलडोजर का ड्राइवर भाग गया। आरएसएस के वरिष्ठ नेता दत्तात्रेय होसपोले का विवादित बयान। बोले, मुस्लिम करे सूर्य नमस्कार, नदियों की पूजा करने की दी सलाह। अयोध्या में शातिर ठग, राजामान सिंह पर कसा शिकंजा। 14 करोड़ की संपत्ति सीज। प्रॉपर्टी डीलिंग के नाम पर किया था करोड़ों का फ्रॉड। नोएडा पुलिस को मिली बड़ी सफलता। चाइनीज गैंग में शामिल आरोपी सुधाकर गर्ग गिरफ्तार। कारोबारी से हुई 12 करोड़ की साइबर ठगी में था शामिल। आपके मोबाइल पर तुरंत आएगी ब्रेकिंग न्यूज। स्क्रीन पर सबसे पहले दिखेगी बड़ी खबर। देश दुनिया की हर खबर एक जगह। अब आपके मोबाइल पर तुरंत फटाफट इंस्टॉल कीजिए न्यूज नेशन ऐप और रखिए खुद को अपडेट।